हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है। आज हम सॉकर को रिपेयर करना सिखाएंगे। ये एल्की नट थोड़ा चोट लगाएंगे और इसे एक बोटी की सहायता से खोल लेंगे। अभी ये देखिए, नट निकाल दिया हमने। अब इसे निकाल लेंगे। अब इसका हम लॉक निकाल देंगे। सील के ऊपर लॉक होता है और हम अब सील बड़े पेचके की सहायता से निकाल देंगे।